क्या कर रहे हैं? कचरा फेंकने जा रहे हैं। और नखरा ये गुस्सा से धूप में काम कर रही है। धूप में काम कर रहे हैं, खाली झंझट वाला काम ला दिए हैं। हमसे होगा नहीं ये सब। नहीं होगा तो कौन करेगा? तो वो हाँ? नहीं करेगा तो कौन करेगा? डेली इसी में लेके आते हैं। गुस्सा आता है। और इमली खाने के लिए मना करते हैं और इमली लाते हैं। हाँ तो शाम को जाइए, वही गुपचुप खाने के लिए देगा, उसमें इमली का पानी, तो उसको तो खाइएगा। और इमली खाने में तो नानी याद आता है। नानी याद आता है। हमको ये सब तो नहीं होगा। वो झंझट वाला काम कल दिन भर कल कपड़ा साफ करो, घर झाड़ू लगाओ, पोछा लगाओ, कल सुई सुबह शाम करते रहो। और खाना बनाइए, सबको खिलाते रहिए। बाल्टी में और इतना बड़ा थाली में लेके खाएंगे गबा बस। शादी करके जिंदगी झंड हो गया। तो काम को नहीं गुस्सा करता है कोई भी। काम होता है। काम तो काम होता है, लेकिन कोई नहीं करते। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी आप लोग दिन भर करवाते हैं काम। कभी सोने का आराम करने का टाइम नहीं मिलता। नहीं आराम करता तो मत कीजिए। आपको आराम करने का मन नहीं करता मत कीजिए। और ये सब कुछ छीलने के काम ऐसे कीजिए, 2 लेबर लगा दीजिए। डेली इतना लेके आते हैं। हाँ तो एक गाड़ी लेके आइए ना। अब इतना सारा इमली क्या करेंगे हम? तो लेबर लगाइए, लेबर लगाएंगे। डेली इतना लेके आते हैं और खाने के लिए कोई मना करते हैं घर में, तो क्यों लेके आते हैं? फेंक देंगे कूड़ादान। फेंक दीजिए। मना करते हैं खाने के लिए और लेके आते हैं, आ जाते हैं। अच्छा चटनी बनाइए, अचार बनाइए। तो चटनी खाने के लिए तो मना करते हैं। अब मत खाइए, हम लोग को खिलाइए। और कल बाबू क्या बोल रहा था, हमको टिफिन में बांट दीजिए, लंच में बांट दीजिए। डॉक्टर अपने आप को सुई लगाता है कि पेशेंट को लगाता है? अपने भी तबीयत खराब हो तो अपने भी लगाएगा सुई। और यहाँ पर नहीं तो इसीलिए तो बोलो, जो बनाता है वो नहीं खाता है, दूसरों को खिलाता है, तब ना नाम देखिए होगा। हमको यहाँ पर काला हो गया है। हमको 9 गो सुई दिया, कहीं पर नस नहीं मिला। 10 गो सुई में जाके नस मिल गया, बड़ा वाला नस, और इसमें खुल गया, सूजन हो गया था। कल मालिश हुआ तब जाके थोड़ा सा ठीक हुआ। और इसमें तो अभी यहाँ से खाला हो गया, और यहाँ भी दर्द है, यहाँ भी दर्द है, यहाँ भी दर्द है, यहाँ भी दर्द है, इसमें भी दर्द है। देखिए काला हुआ। और इमली सब हाँ, ये सब देख के खाने का मन करता है और खाने नहीं देते हैं। तो इतना दवाई लाए हैं, उसको खाइए, ठीक होइए, पतला दुबला फिटनेस होइए। कि झोला कोई छिपा देंगे, डेली यही झोला में लेके आता है। झोला को नहीं छुपाना है, वो कम से कम 150-200 रुपया का झोला है। लग रहा है करोड़ों रुपया का झोला। झंझट वाला काम सब लाते देते हैं। अचार बनाता है तो कोई खाता नहीं है। कभी दादा को बहुत ज्यादा गरम हो गया। मजा आ गया भाई, मजा आ गया। देखे डांस कैसे किया, देखे अचानक, उसको बोलते हैं क्विक डांस, मैंने अचानक डांस। झोला में एक झोला ला रहे हैं, देखिए मोटरी जटरी ला रहे हैं। क्या सब ला रहे हैं, देखिए क्या ला रही है। वो कचरा सब लेके आई है। कचरा सब लेके आए हैं, देखिए ये क्या है आप ही लोग बताइए।
इमली है, गुपचुप बनाएंगे, चटनी बनाएंगे, क्या बोलेंगे, अभी भी मिलाते हैं, मछली में मिलाते हैं। हम मछली में कम मिलाते हैं, आलू कट सब बनाते हैं, उसमें ज़्यादा बनाते हैं। बहुत जोर गर्मी लग रही है, बहुत ज़्यादा। कितना अच्छा फूल हुआ है, देखिए बहुत सुंदर से। पूरा साफ हो गया, यहाँ पर पूरा कचरा उचरा था, पूरा साफ हो गया। अच्छा लग रहा है। और ये झोला को हम साफ करके ऊपर में रख दिए और लिए नहीं, हम भूल गए। इसी में इमली साफ करके रखेंगे। अभी इमली साफ करते हैं। से धूप में काम कर रही है। धूप में काम कर रहे हैं, खाली झंझट वाला काम ला दिए हैं। हमसे होगा नहीं ये सब। नहीं होगा।